एक एलोवेरा के लीव्स लेके उससे अच्छे से जेल को निकाल लेने के बाद मिक्सी में एलोवेरा का ये जेल 3 टेबलस्पून दही डाल के इसको एक साथ पीस लेने के बाद इसके साथ 1 टेबलस्पून हनी, 2 विटामिन ई के कैप्सूल ऐड कर लेने से रेडी हो जाते हैं एक 100% नेचुरल होममेड हेयर कंडीशनर, जिसको आप अगर शैम्पू करने के 15 मिनट पहले एज अ प्री कंडीशनर पूरे बालों पे लगा ली तो ये आपके बालों को सिल्की शाइनी बनाने के साथ साथ हेयर फॉल भी रोकता है।